ये वीडियो सरकारी स्कूल की है जहां पर एक उस्ताद बच्चों को पढ़ाने के बजाय अपनी कुर्सी पर बैठा नींद पूरी कर रहा है और खराटे मार रहा है। ये वीडियो भारत के मध्य प्रदेश के छतरपुर एरिया की है जहां पर एक उस्ताद बच्चों को पढ़ाने के बजाय अपनी चेयर पर विराजमान है और साथ वाली चेयर पर एक छोटा पंखा पड़ा हुआ है जो कि उसको हवा दे रहा है और वहीं पर वो उस्ताद बच्चों को पढ़ाने के बजाय ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रहा है। ये वीडियो भारत की है। ये देहात के मकामी लोगों ने इसकी वीडियो बनाई और वीडियो बनाने के बाद इसको सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद वहाँ के एजुकेशन ऑफिसर हैं डिस्ट्रिक्ट के, उन्होंने इस बात का नोटिस लिया और उस्ताद को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया। ये व्लॉग करने का मकसद इसलिए था कि ऐसा मामला सिर्फ भारत में नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी है जहाँ पर ये उस्ताद सरकार से तो पूरी तनख्वाह लेते हैं मगर जब बच्चों को पढ़ाए जाने की बारी आती है तो ये अपनी जिम्मेदारी से मुकर जाते हैं और मज़े और ऐशो इशरत करते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी सरकारी स्कूलों के बारे में बात की जाए तो लोग मजबूरन अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाते हैं कि गुर्बत का आलम यही है। और वहाँ पर भारत के अंदर भी लोग यही कहते हैं कि हम अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ाना चाहते, लेकिन हमारी मजबूरी है, गुर्बत का आलम है, तो इसलिए हम मजबूरन वहाँ पर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। जब ये वीडियो हमने देखी, ये पहला वाक़या नहीं जो हमारे भारत में और सिर्फ इस डिस्ट्रिक्ट में पेश आया, इस तरह के पहले भी 2 वाक़ये पेश आया, जो एक 1 अगस्त को और दूसरा 9 अगस्त को, कि एक खातून टीचर 1 अगस्त को अपनी चेयर पर बैठी सो रही थी। फिर उसके बाद 9 अगस्त को भी एक उस्ताद जो है वो भी सो रहे थे और बच्चों को नहीं पढ़ाते थे। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल दांव पर लग चुका है। अगर आपके एरिया में, आपके इलाके में सरकारी असातिज़ा कराम या सरकारी स्कूलों की यही सूरत हाल है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।